तो ये वाला स्टार्टिंग ग्लिच इफेक्ट वो भी कैपकट में, लेट्स डू इट। तो इसे क्रिएट करने के लिए आपको दो क्लिप शूट करनी पड़ेंगी, एक बैकग्राउंड की और एक सब्जेक्ट की। और हाँ, आपको ध्यान रखना है कि आपको दोनों क्लिप बिल्कुल स्टेबल शूट करनी है। और उसके बाद आपको बैकग्राउंड वाली क्लिप को मेन वीडियो पर रखना है और सब्जेक्ट वाली क्लिप को ओवरले पे ऐड कर देना है। और उसके बाद हमें सब्जेक्ट वाली ओवरले पर 1 या 2 फ्रेम्स छोड़कर सब पर स्प्लिट लगा देना है। और फिर ओवरले पे जो क्लिप्स रहेगी उनमें एक क्लिप्स को छोड़कर दूसरी क्लिप को ऐसे ही एक एक क्लिप को डिलीट कर लेना है। और इतना करते ही कोई भी एक गियर वाला साउंड इफेक्ट ऐड कर दो और सब्सक्राइब भी कर दो।